الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. سبحان الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کے ہوں سید رضا اور آپ کو خوش آمدید کرنا چاہتی ہوں افطار رمضان کے سیزن 2 میں. آج ہے 15 رمضان اور آج ہے امام حسن علیہ السلام کی ولادت. آج کی مناسبت سے ہم نے دعوت دی ہے سر عقیل عباس کو جو ایک اسلامک ٹیچر بھی ہے, تو آئیں آپ کی ملاقات کرواتے ہیں سر عقیل عباس سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کیا کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ سب سے پہلے آپ نے کہا کہ ماہ مبارک رمضان المبارک کے حوالے سے, کہ 15 رمضان کے حوالے سے آپ یہ پروگرام جو ہے وہ ریکارڈ کر رہے ہیں, اور جیسا کہ آج ولادت امام حسن علیہ السلام ہے, تمام سامعین کی خدمت میں, حاضرین کی خدمت میں, بالخصوص امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں حدیث تہنیت پیش کرتا ہوں. رہا سوال یہ کہ میں کیا کرتا ہوں, تو یوں بولوں کہ ایک ادنا سا طالب علم اور الحمدللہ گرین آئلینڈ فاؤن�ڈیشن اسکول کے اندر تقریباً 7-8 سال سے ایز آ اسلامیات کوآرڈینیٹر کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہوں. اس کے علاوہ مختلف مکاتب کے اندر جو ہے وہ اسلامک ٹیچنگ, لائک محفل مرزا کا حسینی سوسائٹی مدرسہ, اس کے اندر, اس کے علاوہ غلام عباس اسکول کے اندر ایک عباسین فورن کے نام سے راؤنڈ ٹیبل چلتا ہے وہاں پر, اس کے علاوہ مدرسہ مہدی کے اندر, اس کے علاوہ ادارہ تبلیغ جعفریہ اس کے اندر اپنے ٹیچنگ کے فرائض سر انجام دیتا ہوں, اور الحمدللہ اس طریقے سے گاڑی چل رہی. اب ہمارے پاس آپ کے لیے کچھ سوالات ہیں. جی بسم اللہ. امام حسن کی جب ولادت تھی تو بی بی زہرا کے گھر پہ کیا سمحا تھا؟ بالکل, جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں جب کسی کی ولادت یعنی کہ کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے خوشی کا سما ہوتا ہے, تو سوچیں کہ وہ امام حسن علیہ السلام کے پروردگار عالم نے, کہ جن کے نور سے اس پوری کائنات کو منور فرمایا تھا, بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی آغوش میں, تو یقیناً ان کے گھر بھی ایک خوشی کا سما تھا, اور بلکہ یوں بولوں کہ امام حسن علیہ السلام جب رسول خدا کی آغوش میں آئے تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک امام حسن علیہ السلام کے ذہن میں رکھی. صرف یہ نہیں بلکہ پوچھا کہ بتاؤں کہ اس بچے کا نام کیا رکھا ہے, تو بی بی فاطمہ نے کہا کہ بابا آپ کے ہوتے ہوئے, حضرت علی علیہ السلام کے ہوتے ہوئے میں کیسے سبقت لے سکتی. جب حضرت علی سے پوچھا گیا تو مولا متقیان نے کہا کہ اے اللہ کے رسول آپ کے ہوتے ہوئے میں کیسے سبقت لے سکتا ہوں, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ جیسے تم میرے ہوتے ہوئے سبقت نہیں لے سکتے, ایسے میں پروردگار عالم کے ہوتے ہوئے سبقت نہیں لے سکتا. لہذا جیسے ہی یہ کہا تو حضرت جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور کہا کہ پروردگار عالم نے آپ اور علی کے درمیان وہ رشتہ رکھا ہے کہ جو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کا تھا, لہٰذا اس بیٹے کا نام حضرت ہارون کے بڑے بیٹے شبر کے نام پر رکھا جائے گا, کہ جس کا ترجمہ حسن بنتا ہے. تو اس طریقے سے خوشی کا سما تھا اور ہر طرف مسکراہٹیں بکھری ہوئی تھیں, اور یہ ایک ولادت کا چھوٹا سا احوال جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. جی, تو امام حسن کا بچپن کیسے گزرا تھا؟ اچھا دیکھیں, اگر آپ یہ سوال کر رہے ہیں کہ بچپن کیسے گزرا, تو میں یوں بولوں گا کہ بعض جگہ پر بلکہ حقیقتی طور پر دیکھا جائے تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ امام حسن کا بچپن ہمارے بچپن کی طرح نہیں.
मिसाल के तौर पर मैं आपको दूं कि एक इमाम हसन का भी बचपना है और एक बहुत बड़ा वाकया हुआ ईद मुबाहला का, कि जिसमें अल्लाह के रसूल गए हैं, मौला मुत्तकियान गए हैं, बीवी जहरा गई हैं, लेकिन आप देखेंगे कि दो छोटे बच्चे यानी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अल्लाह के रसूल ने आगोश में उठाया हुआ है, इमाम हसन अलैहिस्सलाम की उंगली पकड़ कर चल रहे हैं, और कोई छोटा काम नहीं है, यानी कि नबी की सदाकत के तौर पर जो है वो गवाही देनी है। यानी कि अगर मैं यूँ बोलूँ कि क्या कोई आम बच्चा जो है उसकी गवाही को कंसिडर किया जाएगा कहीं, नहीं। लेकिन चूँकि इमाम हसन अलैहिस्सलाम बचपने में भी सदाकत की उस मंजिल पर हैं कि अगर उनकी सदाकत को शबीह रसूल कहा जाए तो बिल्कुल गलत नहीं होगा कि जहाँ पर रसूल अपनी सदाकत के तौर पर जा रहे हैं, हज़रत अली सदाकत की गवाही के तौर पर जा रहे हैं, वहाँ इमाम हसन अलैहिस्सलाम भी सदाकत की गवाही के तौर पर जा रहे हैं। लिहाजा एक अच्छा, अगर इस सिनेरियो को दूसरे एंगल से देखा जाए इसी सवाल को कि आया हमारी तरह बचपन था, तो कुछ वाकयात ऐसे मिलते हैं कि जिसमें आप वो बोले ना कि बचपन में मोहब्बत का इजहार वालदैन के साथ, रसूल खुदा के साथ, तो ये भी इस तरह के वाकयात भी मिलते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक तख्ती लिखी। अच्छा, तख्ती लिखी तो जैसे बच्चे भी करते हैं कि जी बाबा जरा बताएं किसकी राइटिंग ज़्यादा अच्छी। तो अच्छा, उनका ये भी होता है कि हर बच्चा यही चाहता है कि देखा जाए कि मेरी राइटिंग ज़्यादा अच्छी, मेरी राइटिंग ज़्यादा अच्छी। मुख्तलिफ जगह मुकाबले भी इस तरह के होते हैं कि छोटे बच्चे को बोला जाता है नात सुनाए, कसीदे सुनाए, तो वो भी कोशिश करते हैं कि जी बताएं अब किसने अच्छा पढ़ा। अब बचपना है और वो कह रहे हैं कि ज़रा बताएं कि जी किसने जो है वो अच्छी तख्ती लिखी। रसूल खुदा के पास गए, रसूल खुदा ने कहा जाएं अपने बाबा के पास, जाएं हज़रत अली के पास, वो बताएंगे। अच्छा, अपने बाबा के पास गए तो उन्होंने कहा जाएं हज़रत जहरा के पास, वो बताएंगे। अच्छा, आप देखें क्या बचपना है, लेकिन यानी कि खुद देखें कायनात के रसूल नहीं चाहते हैं कि मैं अगर हसन को बोलूं कि अच्छी बने तो कहीं हुसैन की दिल आज़ारी ना हो जाए, और अगर बोलूं कि हुसैन की तख्ती अच्छी है तो कहीं इमाम हसन की दिल आज़ारी ना हो जाए। लिहाजा आप भेज दिया हज़रत फातिमा के पास। अच्छा, हज़रत फातिमा ने क्या किया, दो रिवायत मिलते हैं कि गले का हार था उसमें सात मोती थे या तस्बीह के दाने थे। अब वो तोड़े और कहा कि जो जितने जो ज़्यादा दाने उठा लेगा इसका मतलब उसकी तख्ती अच्छी, वो जीत गया। अच्छा, अब क्या हुआ, जैसे ही हार टूटा तो दोनों बच्चों ने तीन तीन दाने उठा लिए, अब एक दाना बाकी। यानी कि सोचें कि अल्लाह ताला को बचपने में भी इमाम हसन अलैहिस्सलाम से कितनी मोहब्बत है उनकी, यानी कि परवरदिगार भी नहीं चाहता है कि कहीं ऐसा हो कि हल्की सी दिल आज़ारी भी यार इमाम हसन या इमाम हुसैन की हो। जिब्रील को हुक्म दिया कि जिब्रील जाओ और जाकर उस मोती के दो हिस्से करो, और एक हिस्सा इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने उठा लिया, एक हिस्सा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उठा लिया। यानी कि गोया कुदरत ने भी फैसला कर दिया कि इनके बचपने में भी परवरदिगार आलम इनकी इतनी सी भी दिल आज़ारी नहीं चाहता। तो इस तरह के बहुत सारे वाक़यात इमाम हसन अलैहिस्सलाम के हवाले से मिल जाते हैं जी। अल्लाह ताला ने जैसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में वाजिब की है, तो खुद रसूल खुदा ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन से कैसे मोहब्बत करते थे। तो अच्छा सवाल है कि परवरदगार आलम ने इस पूरी कायनात को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में खल्क किया, और मेरे ख्याल में कि किसी की फजीलत देखना हो तो हमारे पास जो है वो दो ही मतलब क्राइटेरिया हैं, या आप अल्लाह का कुरान उठा के देख लेंगे या रसूल खुदा का फरमान उठा के देख लेंगे। तो अगर आप ये देखें कि रसूल खुदा ने किस तरीके से मोहब्बत की है, तो आपको पूरी ज़िंदगी में मुतातिर मतलब रिवायात वाकयात अहादीस मिलेंगी कि मिसाल रसूल खुदा कह रहे हैं कि हसन और हुसैन मुझसे, मैं हसन और हुसैन से हूँ, उसके बाद कह रहे हैं कि हसन और हुसैन जो हो मेरा गोश्त है, मेरा खून है। अच्छा, फिर कह रहे हैं कि अगर कोई हसन से मोहब्बत करता है तो उसका मतलब उसने मुझसे मोहब्बत की, अगर किसी ने हसन को नाराज़ किया, इमाम हुसैन को नाराज़ किया, तो गोया उसने मुझे नाराज़ किया। इसके अलावा आप देखें वाकयात मिलते हैं आपको, जैसे बच्चे छोटे छोटे वो मचल जाते हैं कि जी ईद का दिन आता है, हमें ये करना है, हमें ये करना है। खुद रसूल खुदा ने देखे मोहब्बत, यानी कि खुद रसूल खुदा की पुष्प पर मोहर नबूवत सख्त है कि वहाँ पर किसी के कदम नहीं आ सकते। लेकिन अभी बच्चे कहते हैं कि हम देख रहे हैं कि बहुत सारे बच्चे सवारी कर रहे हैं तो हमें भी सवारी चाहिए। तो कायनात का रसूल जो है मोहब्बत का इजहार इस तरीके से करता है कि खुद नाका बन जाते हैं, खुद सवारी बन जाते हैं, और सिर्फ सवारी नहीं बल्कि दोनों को अपने कांधों पर बिठाते हैं, और फिर बच्चे इधार करते हैं कि हमें भी जो है वो जैसे बच्चे मिसाल को कोई सवारी चाहते हैं मुहार जिसको कहते हैं कि, तो अल्लाह के रसूल अपनी जुल्फ़ों को दो हिस्सों में करते हैं, एक जुल्फ इमाम हसन के हाथ में, एक जुल्फ इमाम हुसैन के हाथ में, और इस तरीके से मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं कि कायनात के रसूल सवारी बने हुए हैं, हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन जो हैं उस पर सवार हैं, और कोई सवाल कर देता है कि माशाल्लाह आज क्या बेहतरीन सवारी है, तो
तो ये नहीं कहते हैं कि तुम जो है वो सवारी देख रहे हो, बल्कि कहते हैं कि देखो आज सवार कितने अच्छे हैं। तो ये मोहब्बत का इजहार था रसूल खुदा का, इस तरीके से रसूल खुदा जो है मोहब्बत किया करते थे। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। खुशामदीद नाज़रीन, मैं आपको खुशामदीद करना चाहती हूँ क्विक पिक के सेगमेंट में। हमारे साथ है नर्जिस आंटी और हम पहले कुछ सवालात करेंगे फिर हम शुरू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम क्या स्पेशल डिजर्ट बनाने वाले हैं? आज भी एक झटपट डेजर्ट ही लेकर आए हैं हम अपने व्यूअर्स के लिए, जो कि है ओरियो क्रीम डिलाइट। ओरियो जो कि डिलाइट विद इन हाफ एन आवर में बन जाएगा इंशाल्लाह। सब बहुत आसान होगा जी, बिल्कुल, और टेस्ट भी इसका बहुत मजे का होगा। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल। इसके लिए हमें चाहिए क्रीम, क्रीम चीज़ लिया है और उसको 3-2 टेबल स्पून आइसिंग शुगर डाल मिक्स करके 180 ग्राम्स क्रीम लिया है और उसके साथ यस और 3-4 डिपेंड करता है कितना आप जो है ना कितना आपके आपको कितना चाहिए क्या आप चाहिए बनाए। इसको मिक्स करके रखा हुआ है। ये हमने बिस्किट्स लिए है और ये बिस्किट्स उसको क्रश कर दिया है लाइक हम पाउडर हमने बना दिया पाउडर। ये मैं आपको उसका तरीका बताती हूँ, जो ओरियो का पैकेट होता है ना आप उसके अंदर भी अगर उसको ऐसे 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 करो तो वो क्रश हो जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, हमने ओरियो बिस्किट्स लिए है। क्रश नहीं करना, चॉकलेट चिप्स ऑप्शनल है अगर आपको ज्यादा मीठा बनाना है, बिल्कुल आपको ज्यादा पसंद हो तो आप बना सकते हैं। अच्छा, अभी हमने एक पाइपिंग बैग लिया है और इसके साथ हमने एक नोजल रखा हुआ है, इसके साथ 1 एम का नोजल है इसके अंदर। 1 एम का नोजल जी। अब हम स्टार्ट करेंगे हमारा बनाना। रहमान रहीम, ये क्रीम हमने जो रेडी करके रखा था ये बहुत थिक है ना, ये थोड़ा सा थिक है, हम इसको ये पाइपिंग बैग में डाल देंगे ट्रांसफर करेंगे। बिल्कुल ट्रांसफर करके फिर, ताकि हमारी हमारे लिए आसानी होगा जब हम इसको पाइप करेंगे अपने डेजर्ट के ऊपर। पहले लेयर हम इसकी डालेंगे या फिर वो ओरियो क्रंच के लिए? पहले हम ओरियो का करेंगे, एक लेयर ओरियो का देंगे उसके बाद क्रीम का करेंगे, जैसे कि मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले हम लोग ओरियो जो क्रंच हमने बनाया इतनी मेहनत के बाद वो हम डालेंगे सबसे पहले हमारी फर्स्ट लेयर बनाने के लिए। जी, जैसे हमने 2 अप्रॉक्स 2 स्पून लिया है, हम आगे के लिए भी बचे कोई एक चीज लेंगे उसको थोड़ा सा प्रेस करने के लिए। हमने यहाँ पर ग्लास लिया है, आप लोग भी कुछ ले सकते हैं जो कि लाइक सर्कल में हो या फिर आपके जिसमें आप बना रहे हैं उसके अंदर वो प्रेस कर सके लाइक उससे ज्यादा फ्लैट हो जाए, बिल्कुल इस तरह, ताकि लेयर बन जाए जी प्रॉपर लेयर। अभी हम क्या करेंगे, हम जो क्रीम थी हमारी हम इसको पाइप करेंगे। ओह माय गॉड, इसका शेप इतना अच्छा आ रहा है लेकिन ये थोड़ा सा अंदर जाके खराब हो जाएगा, लेकिन उसका टेस्ट तो और भी ज्यादा मजे का होगा। ओह माय गॉड, ये बहुत मजे। अभी हम एक दूसरा लेयर वापस देंगे इसकी क्रम्स के, ताकि ओरियो पता चले कि ओरियो डिलाइट है, ओरियो क्रीम डिलाइट। यस, मतलब ओरियो का फुल ऑन टेस्ट आने वाला है। अब हम इसको भी एक लेयर ऊपर के बना देंगे, जैसे वो होता है ना एक आइसक्रीम होती है जिसमें बिस्किट वाली होती है, बस ये डिलाइट है जिसके अंदर ऊपर भी क्रीम नीचे भी क्रीम हर जगह क्रीम है। हम क्रीम का डाल के इसको ये अभी फ्लावर जैसा लग रहा है लाइक ओके। आप इसके अंदर डेकोरेशन अगर आपको करना है तो वो आप अपनी मर्जी से भी कर सकते हैं। बिल्कुल, आप चॉकलेट चिप्स ले सकते हैं, यहाँ पे हम चॉकलेट सिरप भी यूज कर रहे हैं। चॉकलेट चिप्स मर्जी है, हाँ। इसमें हम चॉकलेट सिरप यूज करेंगे। चॉकलेट सिरप से भी लाइक थोड़ा सा मीठा मीठा टेस्ट आता है और उससे भी अच्छा टेस्ट बन जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो कोई मसले की बात नहीं है, नॉर्मल भी आप अगर ओरियो और क्रीम के साथ खाएंगे तो भी बहुत मजे का लगेगा। इसके बाद हमने हमारा डेजर्ट यह है पता चला कि ओरियो का है खाने से पहले। मैंने थोड़ा सा इसमें स्प्रिंकल कर लिया है ताकि किसी को पसंद होता है किसी को नहीं पसंद होता है, तो ये हो गया हमारा डेजर्ट। हम इसको इस तरह इसको कवर करके इसको ऐसे रख सकते हैं ताकि हमारे यहाँ हमारे घर में कोई मेहमान आ जाए, ईद पे हमारे गेस्ट आएंगे तो हम इस प्रेजेंटेबल बना के, हाँ, ये इसके लिए ताकि अगर कोई मक्खी या मच्छर ना घुस जाए ताकि वो अटैक ना कर ले इसके ना हम कर सकें। हमारा डेजर्ट रेडी है। oh my God, ये तो बहुत जल्दी बन गया है जी, बिल्कुल। अभी आप प्लीज इसको टेस्ट कीजिएगा जी। अच्छा, एक बात और, इसको हम
जितना चिल करेंगे उतना और टेस्टी और मजा आएगा खाने में। सही है, लेकिन अभी हम ऐसे ही टेस्ट करेंगे। स्पून? यस। ये लीजिएगा। अब मैं इसको खोलूंगी। देखने से इतना मजे का। बहुत मजे का है ये बहुत आसान भी है और ये बिल्कुल आपके ऑप्शन पे, आपको इसको ठंडा करना है नहीं करना, आपको इसके ऊपर टॉपिंग डालनी है नहीं डालनी, दैट्स अप टू यू। ये आप घर पे बना सकते हैं। एंड अब हम चलेंगे हमारे अगले सेगमेंट की तरफ। एक बार फिर खुशामदीद। जैसे रमज़ान का महीना चल रहा है और वाजिबात के साथ साथ हम बच्चों को क्या करना चाहिए? जी बिल्कुल, माह रमज़ान मुबारक का महीना जो है उरूज पर है और इबादतें इलाही मुसलमान जितने भी वो सारे अंजाम दे रहे हैं। सवाल ये कि ज़ाहिर सी बात है, आपने बहुत अच्छा सवाल में एक पॉइंट आउट कर दिया कि हमें वाजिबात तो अपने अदा करने हैं, इसके अलावा देखें माह रमज़ान वो महीना है कि जिसमें परवरदिगार आलम ने एक बड़ा अलल ऐलान एक बात कह दी है, क्या कि जो रमज़ान के महीने में नहीं बख्शा गया तो इसका मतलब वो कभी भी नहीं बख्शा जाएगा। लिहाजा एक तो ये कि कोशिश करें माह रमज़ान में परवरदिगार आलम से अपना कनेक्शन मज़बूत रखें। मैं आपको छोटी सी मिसाल दूँ कि अगर एक बंद कमरा है, आपका रोज़ा है और आपके सामने एक बड़ी हलीम की बड़ी ज़बरदस्त प्लेट है जिसमें से धुआं निकल रहा है, आप उसमें अदरक फेंकते हैं, थोड़ा धनिया फेंकते हैं, नींबू निचोड़ते हैं, मसाला, यानी कि बड़ी ज़बरदस्त डिश बना दी, लेकिन आपका रोज़ा है तो आप क्या वो खा लेंगे? नहीं। अच्छा क्यों नहीं खाएंगे? कमरे में तो कोई भी नहीं है। आप उससे ही बोलेंगे क्या कि भाई मेरे को अल्लाह देख रहा है। लिहाजा कोशिश करनी है कि आप माहिर मुबारक रमज़ान के अंदर इस प्रैक्टिस को थ्रू आउट द ईयर आपने प्रैक्टिस करनी कि बाबा मेरा परवरदिगार आलम जो है वो मुझे हमेशा ऐसे ही दिख रहा है जैसे मैं बंद कमरे में बैठा हूँ और वो हलीम की प्लेट में से एक निवाला नहीं खा रहा। लिहाजा एक तो ये इस तरीके से ज़िंदगी गुजारनी, दूसरा माहिर रमज़ान के अंदर कोशिश करें वैल्यूज़ पर काम करें, यानी कि मिसाल के तौर पर क्या कि आप देखें हमारे पेरेंट्स आपके लिए कितना, यानी कि आप तो सुबह स्कूल चले जाते हैं देन उसके बाद वापस आते हैं, उसके बाद जी आपको हर चीज़ बिल्कुल अफ्तारी में रेडी मिलती है। अच्छा हम जब स्कूल से आते हैं तब तो कहते हैं हम तो मतलब बहुत बड़ा एहसान करके आए हैं सरकार के, हम जो है वो 6 घंटे पढ़ कर आए हुए हैं। लेकिन आप ज़रा देखें कि वो वालदा की जो आपको उस, यानी कि मैं यूँ बोलूँ कि बच्चों को स्कूल भेजना भी जंगे खैबर से कम नहीं होता वालदैन के लिए। लिहाजा तो आपके स्कूल बच्चों को भेजना, उसके बाद फिर बच्चों के लिए सारी तैयारी करना, सहरी से लेकर अफ्तारी तक सारे इंतजाम मुकम्मल करना, तो मुझे ऐसा लगता है कि माह रमज़ान के अंदर छोटी छोटी चीज़ों पे काम करना है। मिसाल के तौर पर क्या कि आप अफ्तारी के वक्त अपने वालदैन का थोड़ा सा साथ देते हैं, मिसाल के तौर पर आप उन्हें जो है अफ्तारी पर बैठें और उन्हें एक स्पेशल थैंक्स कहें कि आपका बहुत शुक्रिया कि आप जो है ख़ुद रोज़े से हैं और इतनी सारी तकालीफ जो है वो मेरे लिए आप उठा रहे हैं, लाइक दिस इस वैल्यू पे काम करें। अच्छा इसके साथ साथ मतलब जब आप दीगर सारी वैल्यूज़ पे काम करें तो मेरा ख्याल है लाइक अपनी सफाई है, अपनी चीज़ों की हिफाजत है, इसके अलावा कुरानी आयात हैं, सदका देना और इस तरह की चीज़ें, कोशिश करें कि अपने आप को वैल्यूज़ के अंदर इंगेज रखें, तो आई थिंक मेरे ख्याल में एक बहुत अच्छा रमज़ान पैकेज जो है वो बन जाएगा। जी एज यू आर अ स्कॉलर प्लीज एडवाइस हम कि लाइक हम लोग नॉर्मल स्टडीज और इस्लामिक स्टडीज को साथ लेकर कैसे चले? अच्छा आपने वर्ड स्कॉलर यूज़ किया, मैं तो अपने आप को खालबन एक अदना सा तालिबे इल्म ही कहता हूँ और बल्कि हकीकत भी है ये। रही बात इसकी कि हम अपनी दुनियावी तालीम और दीनी तालीम को किस तरीके से साथ लेकर चल सकते हैं, तो मेरा ख्याल है कि जैसे दुनिया में रहते हुए आपने अपनी आखिरत को हमेशा संभाल कर रखना है, यानी कि क्या मैं दुनिया में इसलिए रह रहा हूँ कि मैं अपनी आखिरत को कामयाब बना सकूँ, तो लिहाजा अगर मैं दुनियावी तालीम भी हासिल कर रहा हूँ तो इसका ऐसा नहीं उसका ताल्लुक सिर्फ दुनिया से या आखरत से कोई ताल्लुक नहीं। मिसाल के तौर पर मैं अगर डॉक्टर बनता हूँ तो क्या दीन में डॉक्टर नहीं है? यानी कि बहुत अच्छा शोबा है, बल्कि बोलूँ कि तिब्बे इमाम सादिक अलैहिस्सलाम तो वैसे ही बड़ी मशहूर है। लिहाजा मैं दुनिया में रहते हुए जो भी तालीम हासिल कर रहा हूँ बस कोशिश मेरे को ये करनी कहीं ऐसा तो नहीं है मैं किसी अहकाम खुदाबंदी को कॉन्फ्लिक्ट कर रहा हूँ, उसको बाईपास कर रहा हूँ, उसको क्रॉस कर रहा हूँ। अगर ऐसा कुछ नहीं है तो आप जो मर्जी तालीम हासिल करें, बस कोशिश ये करें, वो इमाम सज्जाद यानी कि चौथे इमाम का मुझे जुमला याद आ गया कि प्यारे बच्चों खूब दिल लगाकर पढ़ो,
और कोशिश करो कि वो इल्म हासिल करो कि जिससे सबको फ़ायदा पहुँचे। लिहाजा आप जो भी तालीम हासिल करें, बस ये कि इस बात का ख्याल रखें कि वो तालीम जो है वो परवरदगार आलम के किसी भी अहकाम को कॉन्फ्लिक्ट ना कर रही हो, उसको बाईपास ना कर रही हो। बाकी आप अच्छे डॉक्टर्स बनकर मुल्कों की खिदमत कर सकते हैं, दीन की खिदमत कर सकते हैं, आप अच्छी मिसाल के तौर पर जो है वो आप सोल्जर बनकर दीन की खिदमत, मुल्क और कौम की खिदमत कर सकते हैं, आप अच्छे इंजीनियर बनकर खिदमत कर सकते हैं। यह ज़रूरी नहीं कि दीन जो कोई मौलवी होगा तो वही मतलब जो है दीन की खिदमत कर सकता है। आप जिस भी शोबे में जाएँ, आपको मोटिव ये होना चाहिए कि मैंने ये कुर्बतन इल्लाह हासिल किया है, लिहाजा मैं पूरे दीन के हिसार में रहते हुए इस तालीम को भी हासिल करूँगा और अपनी आखिरत को भी देखूँगा। जी, आपने इस्लामिक फील्ड ही क्यों चूज़ की? हाँ, सवाल बहुत अच्छा है कि आपने जो है वो इस्लामिक फील्ड ही क्यों चुनी। मेरे ख्याल में खुशकिस्मत इंसान वो होते हैं कि जिनकी हॉबी उनकी जॉब बन जाए। तो मुझे ऐसा लगता है कि वो अभी बोले तो गुट्ठी कहें या मुआजा कहें, कुछ भी कहें, बचपन ही से मतलब स्पेशल थैंक्स पेरेंट्स के, उन्होंने मतलब जो है वो इस तरीके से सिलसिला रखा कि मतलब शुरू से ही मकतब में भेज दिया और वहाँ से सिलसिला मतलब जो है वो चल पड़ा। और मैं अगर आप इसको इस पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ कि जाहिर सी बात, जैसे भी मैंने पहले कहा कि तमाम फील्ड बहुत अच्छी हैं, मतलब ऐसा नहीं, लेकिन इसमें अगर आप सबसे इम्पॉर्टेंट एक चीज़ को देखें, ये इस्लामिक टीचिंग, यही बोलूँ कि खुद मुअल्लिम होना, ये अंबिया के ज़िम्मे परवरदगार आलम ने ड्यूटी लगाई थी। लिहाजा मेरे ख्याल में एक बड़ा मुकद्दस शोबा है। और सोचें जो परवरदगार आलम ने अंबिया के ज़िम्मे मतलब ये सारी ड्यूटी लगाई कि एज़ अ मुअल्लिम के तौर पर, वो कायनात के रसूल खुद मुअल्लिम के तौर पर आए, हमारे आइमा आपके सामने मतलब जो वो अंबिया और आइमा की मिसालें मिलती हैं, इनको मुअल्लिम बनाकर जो है वो भेजा गया। लिहाजा मेरे ख्याल में मुझे ऐसा लगा कि शायद इससे मोतबर शोबा जो है वो कोई नहीं है। तो मैंने अपने अजहान और अपने दिल दिमाग को जब जो है वो मीज़ान के अंदर डाला तो मुझे लगा कि मुझे इस तरफ आना चाहिए। शौक भी था और अल्हम्दुलिल्लाह इससे अच्छा शोबा मुझे नज़र भी नहीं आया। जी, हमारा आखिरी सवाल कि आप हम बच्चों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? देखें बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह वो कहते हैं कि इस कायनात की रौनक भी हैं, और बच्चों को बस मैं यही पैगाम दूंगा कि कुछ भी करें अपनी तालीम को कभी भी अधूरा नहीं छोड़ें, और जितना हो सके आप पढ़ें। और मैं यूं बोलूं कि मतलब ऐसा हमारे इस मकतब को, या मिसाल के तौर पर किसी भी हवाले से बात करने की बहुत ज़रूरत है कि हमारे बच्चे जो वो आला तालीम हासिल करें, अच्छी तालीम हासिल करें। और जितनी आप अच्छी तालीम हासिल करते जाएंगे उतनी ज़िंदगी में आप कामयाब होते चले जाएंगे। दूसरा, चूँकि विलादत इमाम हसन अलैहिस्सलाम भी है, कोशिश करें कि आला तालीम हासिल करने के साथ साथ सीरत अहले बैत अलैहिस्सलाम का मुताला लाजमी रखें, देखें कि उन्होंने किस तरीके से ज़िंदगी गुजारी है, तो हम भी कोशिश करें कि उसी तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारें, तो इससे इंशाल्लाह दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी हासिल होंगी। जी, अब शुक्रिया कि आप हमारे शो में आए और आपने हमें इतनी तालीम दी। हमारी तरफ से छोटा सा गिफ्ट। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। आज है इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत, और आज की मुनासिबत से हम अपने शो का इख्तिताम करेंगे मोहम्मद अब्बास के कलाम से। खुश है फातिमा मुर्तजा, आ गई हसन। खुश है फातिमा मुर्तजा, आ गई हसन। दोस्तों है रोज ईद का, आ गई हसन। फातिमा से दो जगह कर आज मांग लो, मांगना है जो भी तुमको आज मांग लो, मांगना है जो भी तुमको आज मांग लो।
जोश में है रहमत खुदा, आ गए गसन आ गए गसन, खुश गए फातिमा मुर्तजा, आ गए गसन आ गए गसन, पूरी होगी सायों की सब गुजारिशें, अब करम सखावतों की होगी बारिशें, अब करम सखावतों की होगी बारिशें, रहमतों का बाब खुल गया, आ गए गसन आ गए गसन, खुश गए फातिमा मुर्तजा, आ गए गसन आ गए गसन, जाने किस ख्याल में फरिश्ते खो गए, फातिमा के घर में दो रसूल हो गए, फातिमा के घर में दो रसूल हो गए, बन के खुद शबीह मुस्तफा, आ गए गसन आ गए गसन, खुश गए फातिमा मुर्तजा, आ गए गसन आ गए गसन।